हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आशा करते ठीक होंगे। मैं आपका दोस्त के कान्हा और आप देख रहे हैं कान्हा इलेक्ट्रॉनिक जीनियस। तो दोस्तों आज के ऊपर देख पा रहे होंगे, आज मेरे पास माइक्रोटेक का B7 बोर्ड रखा हुआ है। इसमें एक बहुत ही यूनिक फॉल्ट है, वीडियो में पता चलेगा आपको। तो सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो PCB है वो न्यू अपडेट लेवल PCB है। ये अभी गारंटी पीरियड में चल रहा है, ठीक है। कहीं कहीं आउट ऑफ गारंटी भी हो गया है, लेकिन ज़्यादातर PCB है, ज़्यादातर इन्वर्टर अभी गारंटी पीरियड में चल रहा है। ये जो PCB है B7 है और ये 24x7 का नया मॉडल है। जैसे 24x7 में PCB देखे थे आप, उसके जगह पे ये कंपनी न्यू PCB निकाला है और 24x7 के जगह पे ये वाला PCB डाला है जो कि ब्लैक बॉडी में आता है अभी। अगर वो इन्वर्टर को आप देखिएगा, स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे साइड में, ये ब्लैक बॉडी में आता है और उसी में ये PCB इंस्टॉल रहता है। ये 24x7 का न्यू PCB है। देख सकते हैं इसका माइक्रो कंट्रोलर 20 पिन का ही है, लेकिन पूरी SMD पैकेज में है। देख सकते हैं, देखिए ये आपका 20 पिन का माइक्रो है, लेकिन पूरा SMD पैकेज में है। तो ये माइक्रो को देख करके आप कंफर्म हो सकते हैं कि ये आपका B7 का PCB है, 24x7 का न्यू मॉडल का PCB है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल पे आपको नए नए वीडियो एक नए अंदाज के साथ बहुत ही यूनिक फॉल्ट, माइनर फॉल्ट आपको दिखाए जाते हैं, जो कि आप वीडियो को देख करके आप अपने शॉप पे बहुत ही आसानी रूप से काम कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसमें 12 वोल्ट इन करता हूँ, उसके बाद देखिएगा इसमें फॉल्ट क्या है। फॉल्ट देखने के बाद हम लोग चलेंगे इसका सोल्यूशन की ओर। वीडियो पे आपको लास्ट तक बने रहना है, क्योंकि देखिए 12 वोल्ट कनेक्ट किया हमने और यहाँ पे मेरा UPS 1 का LED आ रही है और यहाँ पे ये ओवरलोड पे जा रहा है। UPS 1 का पूरा फुल LED ग्लो, और ये देखिए कुछ देर के बाद ये मेरा सेट ऑफ भी हो जा रहा है। अभी इन्वर्टर 1 का LED दिखाया था, फिर ओवरलोड का दिखाया था, और अभी सामने देख सकते हैं लगातार बजर का साउंड आ रही है और यहाँ पे LED बंद भी हो गई है, ठीक है। तो इस तरह का इसमें प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये PCB को मैं जैसे ही हाथ से देखा, उसके बाद मुझे इसमें फॉल्ट पता चल गया। इसका जो मेन माइक्रो प्रोसेसर है बहुत ही हीट हो रही है, ठीक है। तो प्रोसेसर हीट हो रही है तो प्रोसेसर तो यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। अब बताएंगे आप कि सर प्रोसेसर तो मेरे यहाँ उपलब्ध नहीं है, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, मेरे पास इसका प्रोसेसर उपलब्ध है। अगर आप चाहें तो इन्वर्टर का ऑल पार्ट्स बहुत ही चीप रेट में, बेस्ट क्वालिटी बेस्ट रहेगा, इसका मैं दावा दे सकता हूँ। इन्वर्टर का जितना सारा कंपोनेंट है, सारा इन्वर्टर का कंपोनेंट आपको ओरिजिनल मिलेंगे, इसके लिए आप निश्चिंत रहें। तो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है। अगर आपको इन्वर्टर का ऑल पार्ट्स चाहिए, सारा ट्रांजिस्टर वगैरह, SMD पैकेज, नॉर्मल माइक्रो कंट्रोलर, ड्राइवर, ऐसी सब चीज़ आपको A to Z मिल जाएंगे, इन्वर्टर का ऑल पार्ट्स। और अगर आप चाहें तो LED TV का भी ऑल पार्ट्स और इंडक्शन का भी ऑल पार्ट्स हमसे मंगवा सकते हैं। मतलब मेरे पास आपके लिए, आपके सुविधा के लिए सारे कंपोनेंट ओरिजिनल रहेंगे, जिसमें से आपको इन्वर्टर का ऑल पार्ट्स मिल जाएगा A to Z, LED TV का ऑल पार्ट्स मिल जाएगा, इंडक्शन का भी आपको ऑल पार्ट्स मिल जाएगा, नॉर्मल इंडक्शन और इंफ्रा इंडक्शन, सारा PCB वगैरह सब मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है। अगर आपको चाहिए ऑर्डर तो ऑर्डर बनाइए। WhatsApp पे कैटलॉग लगा हुआ है, जैसे आप हमको हाई मैसेज करेंगे आपको लिंक चली जाएगी। लिंक के माध्यम से आप कैटलॉग पे जाइए, कैटलॉग को चूज कीजिए क्या क्या आपको कंपोनेंट चाहिए और वो हमको WhatsApp पे सेंड कीजिए। पर्चा बना दिया जाएगा। पेमेंट करने के बाद आपके एड्रेस पे आपका कंपोनेंट, आपका सामान डिलीवर हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे जो मेन माइक्रो प्रोसेसर लगा हुआ है, यहाँ पे इस प्रोसेसर को मैं यहाँ से ब्लोअर की सहायता से रिमूव करता हूँ। और यहाँ पे मेरे पास मौके पे जितना चाहे आप हमसे प्रोसेसर मंगा सकते हैं, बहुत सारा प्रोसेसर है मेरे पास, ठीक है। देखिए ये मेरे यहाँ पे न्यू प्रोसेसर यहाँ पे उपलब्ध है, ठीक है। अब ये वाला प्रोसेसर को मैं यहाँ पे इंस्टॉल करूँगा। देखिए यहाँ से इसको रिमूव करना है और नया प्रोसेसर को हमको वहाँ पे इंस्टॉल करना है, डालना है, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो दोस्तों ये प्रोसेसर को आपको चेंज करने में थोड़ी बारीकी से चेंज करनी पड़ेगी और थोड़ी सावधानियां बरतनी पड़ेगी। तो सबसे पहले इस प्रोसेसर को निकालना है, तो इसके लिए मैं ब्लोअर का सहायता लूँगा। ब्लोअर के बिना काम असंभव है। देखिए अब यहाँ पे देख सकते हैं, इस प्रोसेसर को निकालने के लिए मैं चिमटा का सहारा लूँगा और यहाँ पे मेरा ब्लोअर रखा हुआ है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ब्लोअर को ऑन कर लेता हूँ और ये देख सकते हैं ब्लोअर के माध्यम से मैं यहाँ पे प्रोसेसर को निकालता हूँ। ये हीट हो रहा है, उसके बाद मैं आपको फाइनली दिखाता हूँ। वीडियो अकेले बना रहा हूँ इसलिए संभव नहीं है,
मैं नहीं दिखा सकता हूँ। वीडियो को पॉज करता हूँ, ये प्रोसेसर को रिमूव करके दिखाता हूँ। तो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं ग्लूवर के माध्यम से मैं यहाँ पे इस मैक्रो को रिमूव कर दिया हूँ। अब यहाँ पे जो जितने सारे पिन है, यहाँ पे 20 पिन, इसको आप पेस्ट लगा करके बढ़िया से सफ़ा करें, सारे पिन को अलग करें। उसके बाद पेस्ट लगा करके नया माइक्रो को यहाँ पे इंस्टॉल करना है। इसके पहले दोस्तों आपको यहाँ पे जो प्रोसेसर को VCC सप्लाई चाहिए 5 वोल्ट, वो देख लेना है कि 5 वोल्ट ही आ रहा है या फिर ज़्यादा है। क्योंकि अगर VCC सप्लाई बाई चांस यहाँ पे जो रेगुलेटर लगा हुआ है 7805 ये ज़्यादा वोल्ट आउट कर देगी तो आपका नया माइक्रो भी ख़राब कर देगा जस्ट सेकेंड में। तो यहाँ पे पहले पिन को मैं पेस्ट लगा के सफ़ा करता हूँ, दिखाऊंगा क्या क्वालिटी रहेगा सफाई में। उसके बाद मैं यहाँ पे 5 वोल्ट चेक करूँगा और नया माइक्रो को इंस्टॉल करूँगा। तो दोस्तों एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे देना चाहता हूँ कि अगर आप भी मेरे क्लास से वंचित हैं, अभी तक आप मेरा क्लास का फ़ायदा नहीं ले पाए हैं, तो कोई बात नहीं है, मेरा क्लास टाइम पे चलती रहती है। अगर आप भी मेरा क्लास नहीं किए हैं, करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है, अपना फुल एड्रेस डाल दें। आपको बहुत ही बारीकी से समझाया जाएगा और बहुत ही तौर तरीके से फॉल्ट फाइंडिंग दिया जाएगा, डाटा शीट डायग्राम दिया जाएगा, जिसके माध्यम से आप बहुत ही आसानी से हर एक फॉल्ट को खुद से ठीक कर सकते हैं। सारे सेक्शन अलग अलग रहेंगे, सारे सेक्शन में वोल्ट लिखा हुआ रहेगा, कहाँ पे कितना वोल्ट होना चाहिए, सारे क्लासेस का फॉल्ट लिखा हुआ है, कौन सा क्लास में क्या फॉल्ट आता है, उसको कैसे सोल्यूशन करना है, सारा चीज़ A to Z। क्लास ज्वाइन कीजिए, उसके बाद ही आपको पता चलेगा। माइक्रोटेक, लुमिनियस, सारे बोर्ड के ऊपर क्लास होती है, ठीक है। तो आप मेरा क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिया गया है नंबर, उस पर आपको फुल एड्रेस डाल देना है। जब सीट खाली होगा आपको इधर से इन्फॉर्मेशन भेजा जाएगा, ऑडियो वॉइस भेजा जाएगा, उसके माध्यम से टर्म ऑफ कंडीशन आपको सुनना है और क्लास में ज्वाइन हो जाना है। इस नंबर पे डायरेक्ट कॉल नहीं करना है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि हर एक इलेक्ट्रीशियन को कॉल पे हैंडल नहीं कर सकता हूँ। वो क्लास करने के बाद आपको कॉल पे दूसरे तरीके से, दूसरे प्रोसेस से आपको हैंडल किए जाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिलहाल यहाँ पे मैं प्रोसेसर को नया डालता हूँ, यहाँ पे सफाई करता हूँ सबसे पहले। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा माइक्रो प्रोसेसर था यहाँ पे हमने निकाल लिया और यहाँ पे नया प्रोसेसर हम डाल दिए। यहाँ पे थोड़ा मैं मिस्टेक कर दिया, जो आपको मैं बोला था कि VCC सप्लाई यहाँ पे 5 वोल्ट आ रही कि नहीं, और वो चेक करा के मैं आपको चेक नहीं करा पाया, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तो चलिए कोई नहीं, मैं चेक कर लिया था। और आपको भी बता देना चाहता हूँ कि जब भी आप प्रोसेसर डालें कोई भी इन्वर्टर में, कोई भी सेट में, उस माइक्रो के निकालने के बाद जो भी VCC सप्लाई है वो VCC सप्लाई चेक कर लें कि 5 वोल्ट ही है या फिर ज़्यादा है या फिर कम है। कम रहेगा फिर भी आपका वर्किंग सही से नहीं करेगा, और ज़्यादा रहेगा तो आपका प्रोसेसर तुरंत फूक जाएगा, तुरंत ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने चेक कर लिया था 5 वोल्ट ही आउट आ रहा था VCC सप्लाई। और इसी के साथ यहाँ पे हमने नया माइक्रो इंस्टॉल किया और सामने देख सकते हैं मेरा ये जो माइक्रो लगाने का जो क्वालिटी आप देख सकते हैं, ऐसा लग रहा है कि मेरा माइक्रो चेंज हुआ ही नहीं है। तो काम ऐसा कीजिए जिसमें दम है, झुकेगा नहीं साला, मतलब छोड़ेंगे नहीं। तो काम करने में ही अपना एक ऐसा पहचान बनाए कि कोई दूर से ही कह दे कि किनका काम किया हुआ है। मतलब काम करने में क्वालिटी होना चाहिए, दम होना चाहिए। सफाई के साथ काम कीजिएगा तो आपका 100% में 100% आपका फॉल्ट क्लियर होगा, ठीक है। मेन चीज़ होती है सफाई के साथ काम करना। अगर यहीं आपका कोई प्रोसेसर का पिन आपस में सट जाए, मॉइस्चराइजर लग जाए, तो आपका सेट सही से ऑन नहीं हो पाएगा। आप कहेंगे सर माइक्रो ख़राब है, ये है वो है, सेट चालू नहीं हो रहा है, दिस डैट, कुछ भी आप कॉल करके परेशान करेंगे किसी को। तो आप काम कीजिए, जितना ही काम करते हैं उसको अच्छे से काम करना सीखिए, सफाई के साथ काम कीजिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं 12 वोल्ट इन करता हूँ, उसके बाद देखता हूँ मेरा सेट ऑन हुआ या फिर नहीं। देखिए यहाँ पे हम ग्राउंड दे देते हैं और यहाँ पे हम पॉजिटिव सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं। ये देखिए 12 वोल्ट हमने दे दिया है। अब ये मेरा स्विच को ऑन करना है। यहाँ पे देखिए स्विच ऑन हो गई है, UPS 1 आ गई है। अब कोई भी यहाँ पे ओवरलोड वगैरह कुछ नहीं आ रही है। अब मैं यहाँ पे देखता हूँ बूस्ट आई क्या नहीं। ये देखिए, है ना, ये देखिए, मतलब ड्राइव आपका पूरी तरह से ओके हो गया है। ड्राइव भी मैं चेक करा देना चाहता हूँ आपको। एक पॉइंट को हमने ग्राउंड कर लिया है, स्विच ऑन है और ड्रेन साइड देख सकते हैं ड्राइव मेरा 7.5 वोल्ट के आसपास है यहाँ पे। और इधर पर देख लेता हूँ, दोनों ड्रेन साइड 750 के आसपास, और पॉजिटिव के साइड आप देख सकते हैं
6 वोल्ट के आसपास, और यहाँ पे आपका पॉजिटिव साइड भी यहाँ पे 6 वोल्ट के आसपास। ये ड्राइव वोल्ट आपका कम ज़्यादा देखने को मिल सकता है बैटरी चार्ज के हिसाब से। बैटरी जितना वोल्ट कम ज़्यादा चार्ज रहेगा उस हिसाब से आपका ड्राइव वोल्ट भी कम ज़्यादा देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर खराब होने के कारण से मेरा सेट ओवरलोड पे जा रही थी और लगातार बजर का साउंड आ रहा था। तो जैसे मैं यहाँ पे इसको हाथ से टच किया तो ये हीट हो रहा था, तो मुझे पता चल ही गया 5 वोल्ट ड्रॉप हो रही थी और हीट हो रही थी। तो प्रोसेसर हमने चेंज किया, 5 वोल्ट बिजली सप्लाई कंफर्म किया, उसके बाद नया माइक्रो प्रोसेसर लगाया तो मेरा सेट ओके हो गया। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, नए फॉल्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।